एकोनाइट ज़्यादा खुश्क मौसम में और ठंडे मौसम में असर दिखाता है इसलिए अगर खुश्क सर्दी हो और अचानक सर्दी लग जाए उससे पैदा होने वाली कोई भी, भी बीमारी हो उसे एकोनाइट फ़ायदा बख्शता है ये इसका बुनियादी मिजाज है जिसे पेश नज़र रखना चाहिए लेकिन जब इंसान तजर्बा करता है तो तजर्बे में और भी बातें आती हैं उससे फिर बीमारी ये दवा जो है सिर्फ उस प्रूविंग की हद तक महदूद नहीं रहती बल्कि इसका असर आम हो जाता है इसका फ़ायदा आम हो जाता है मसलन मैंने तजर्बा किया है कि एकोनाइट लाजिम नहीं है कि खुश्क सर्दी से ताल्लुक़ रखता हो हर बीमारी के आगाज़ में अगर शुरू में एकोनाइट दे दिया जाए तो इसमें एक ख़ास ये ख़ूबी पाई जाती है कि बीमारी अगर शुरू हुई हो और जिसम पे कब्ज़ा न किया हो तो एकोनाइट के रद्द में जिसम उस बीमारी पर कब्ज़ा कर लेता है और उसे मकलूब कर लेता है इसी तरह बाज़ दवाएं ऐसी हैं जिनका गीले मौसम से मरतूब मौसम से ताल्लुक़ है और बाहर इस खुश्क मौसम वाली दवा का उस गीले मौसम वाली दवा से कोई जोड़ नहीं होना चाहिए लेकिन किताबों में आप यही पढ़ेंगे कि रस्टॉक्स मसलन एक दवा है जिसका गीले मौसम से ताल्लुक है और हर चीज जो भीगने से ज्यादा हो हर वो बीमारी जो मसल जल्दी बीमारी जो पानी लगने से भड़क उठे उस बीमारी में रस्टॉक्स काम आती है लेकिन मेरे तजर्बे में ये बात है कि अगर एकोनाइट और रस्टॉक्स दोनों को मिलाकर दिया जाए 200 में तो सिर्फ आम बीमारियां नहीं बल्कि आगाज़ की बीमारियां नहीं बल्कि कुछ आगे बढ़ी हुई बीमारियां भी उससे कंट्रोल में आती हैं और मेरे नज़दीक ये आम स्प्रीन का बेहतरीन बदल है मसलन कई दफ़ा लोग कहते हैं जिसम टूट रहा है और बुखार किसी कैफियत है बल्कि कुछ बुखार आ भी लेता है आदमी को पकड़ भी लेता है अभी हम परसों तीन दिन की बात है परसों ही हमारे मेजर साहब साइकिलिंग पे हमारे साथ गए बड़ी सख्त बारिश हो रही थी काफ़ी सर्दी थी और हम भी भीगे मेजर साहब भी भीग गए दूसरे दिन सुबह अशफाक साहब ने नमाज के बाद मुझे खबर दी कि बड़ी फिक्र वाली बात है मेजर साहब को बुखार हो गया है और जिसम दर्द कर रहा है और काफ़ी हालत ख़राब है तो मैंने उनसे कहा कि आप घबराएं नहीं उनको ये दवा दें एकोनाइट रस्टॉक्स 200 में और ब्रायोनी और आर्निका 200 हंड्रेड बारी बारी दो तीन खुराकें इस तरह दे दें बारी बारी और थोड़े वक्फे से दें दस घंटे के करीब वक्फे से खैर ये ले गए दवा सुबह जब मैं दफ्तर गया हूँ तो मेरे सब ड्यूटी पे खड़े थे મેરે કા ક્યા હુઆ આપકો આપ તો બ્રુશવ બીમાર થે કે મે ਦਵਾਈ મુજે દી થી આપને ઉસકે બાદ વો ચંદ ખોરાક ખાન સે બિલકુલ ઠીક ઠાક બીમારી કા પતા હી ન લગા કહા ગઈ ઓર ઉસકે બાદ અબ તક વો ઉસી સર ડ્યુટી દે રહે હે કોઈ બીમારી ફિર دوبارہ વાપસ નહી આઈ તો ઇસકો એકોનાઇટ રસ્ટોક્સ કો મે ઉમમાન એસ્પિરિન હોમ બેસિક એસ્પિરિન કહા કરતા હું કે ફોરન અસર દિખાતી હે લગફુલ સે